सब्सक्राइब कीजिए ई हिंदी उर्दू चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, ई हिंदी उर्दू चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपके एंड्रॉयड स्मार्टफोन में जो है दोस्तों आपके डिफरेंट ऐप्स के लिए जो है दोस्तों डिफरेंट नोटिफिकेशन साउंड को कैसे सेट कर दें, इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। इसकी ख़ास बात यह है दोस्तों, आपको इसके लिए कोई एक्स्ट्रा ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप उसको इजीली इनबिल्ट सेटिंग की मदद से जो है दोस्तों कर सकते हैं। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे यहाँ पे ऐप्स हैं। तो मैं जो है दोस्तों डिफरेंट नोटिफिकेशन साउंड मेरे व्हाट्सएप के लिए चेंज करना चाह रहा हूँ। जब भी मेरे डिवाइस में व्हाट्सएप से कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो इसके लिए डिफरेंट साउंड जो है दोस्तों मुझे सुनाई देगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी डिवाइस के सेटिंग्स में जाना है। फ़ोन सेटिंग्स में आपको जाना है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑल ऐप, जस्ट उस पर टैप कीजिए। जैसे आप उस पर टैप करेंगे यहाँ पे आपको सारे ऐप शो करेंगे जो भी आपके डिवाइस में इंस्टॉल्ड है। जैसे कि हम चेंज करने वाले हैं व्हाट्सएप के लिए नोटिफिकेशन साउंड, तो जस्ट व्हाट्सएप को फाइंड आउट कीजिए और उसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन, जस्ट उस पर टैप कीजिए। यहाँ पे आपको बहुत ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप मैसेजेस के लिए नोटिफिकेशन साउंड है, और ग्रुप नोटिफिकेशन, चैट बैकअप नोटिफिकेशन और कॉल नोटिफिकेशन, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। तो इसमें से कोई भी नोटिफिकेशन साउंड को अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेल का आइकन आपको मिल जाता है, उस पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद जाइए एडवांस में। एडवांस में यहाँ पे आप देख सकते हैं साउंड, तो जस्ट उस पर टैप कीजिए। अब ये बाय डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड पे सेट है। अगर यहाँ पे इसमें से चेंज करना चाह रहे हैं तो कोई भी एक नोटिफिकेशन साउंड यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद ओके पे क्लिक कीजिए। तो उसके बाद जब भी आपके व्हाट्सएप से नोटिफिकेशन आएंगे तो आपको डिफरेंट नोटिफिकेशन साउंड जो है दोस्तों सुनाई देगा। इसी तरीके से आप दूसरे ऐप के लिए भी सेम प्रोसेस, सेम सेटिंग्स जो है फॉलो कर सकते हैं। तो बस दोस्तों ज़्यादा कुछ है नहीं इस वीडियो में बताने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको शॉर्ट सा सिंपल सा वीडियो पसंद आ गया हो। अगर आ गया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ। थैंक यू।